हिटैची का ये नॉर्मल एसी है और गंदा देख सकते हैं फुल ब्लॉक है। अभी हमारा इंडोर कंप्लीट हो गया है, देख सकते हैं गंदा काला पानी निकल रहा है, ब्लैक कलर। हर साल ये सीज़न के शुरुआत में एक सर्विसिंग कराते हैं और सीज़न के बीच में एक बार सर्विसिंग कराते हैं, जिससे कि अभी मशीन बहुत अच्छे कंडीशन में है सर का अभी।